So, dear students, now we are going to discuss our volume 2 book, chapter number tools of financial analysis. Okay, we were doing comparative balance sheet and we have finished that topic. Today we have to start with the new topic related to comparative balance sheet, that is comparative statement of profit and loss. Okay, so topic is comparative statement of profit and loss. As I already told you that profit and loss statement kya show karta hai? Profit and loss statement show the net profit or net loss of that year. Okay, or comparative statement kya show karta hai? Comparative statement of profit and loss shows the net profit for a number of years that change its absolute data in term of money as well as the term of percentage. Okay, so what we have to show in comparative statement of profit and loss? First of all, we should know what is the format of comparative statement of profit and loss. Okay, because earlier what we were doing, we were discussing about the balance sheet and assets and liabilities, right? We have done the new format of vertical order according to schedule 3, right? So here also the profit and loss accounts format is being changed. We have to prepare comparative statement of profit and loss account. So profit and loss ko yahan pe sale ko aapka represent किया जाता है आपका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से. वट एवर द रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन इज देयर दैट वी विल कंसिडर एंड इनकम्स एक्सपेंसेस एंड टैक्स. चार चीजें आपको देखनी होंगी जो इसमें निकालनी होती हैं. ठीक है, कौन कौन सी? रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड, कितना इंक्रीज डिक्रीज हुआ है, क्या हमारे इनकम्स हैं, क्या एक्सपेंसेस हैं, और उसके बाद हमारा प्रॉफिट क्या डिक्रीज हुआ है. सबसे पहले फॉर्मेट की तरफ जाते हैं. वी विल डिस्कस द फॉर्मेट, how we will prepare the comparative statement of profit and loss. Okay, so सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे comparative statement of profit and loss account, profit and loss. उसके नीचे whatever the year is there, for which year we are preparing that we have to write. Suppose for the year ended 31st March 2019 we are preparing, so we will write for year ended 31st March 2019 and 20 and whatever it is given. Now we will start with the column number 1, that is particular. Okay, particular. Then after particular there will be note number, as it is in balance sheet. Note number, then current year, then previous year, right? So suppose 2018 का हम बना रहे हैं, so 18, 19, okay? This will be current year, okay? 18, 19, and 17, 18. Okay, this is previous year. Clear? This will be previous year, this will be current year. Now what the absolute change, increase or decrease? Here we will write absolute change, yani ki increase ho ya decrease ho. Theek? Now here percentage of increase decrease. Okay, now सबसे पहला point. Yes बेटा, chart में क्या लिखा है? Particular, ये particular लिखा हुआ है. पर्टिकुलर नोट नंबर 2018-19, देन 17-18, दिस इज करेंट ईयर, दिस इज प्रीवियस ईयर, एंड हियर
एब्सोल्यूट चेंज इंक्रीज, परसेंटेज ऑफ इंक्रीज एंड डिक्रीज। ठीक है, अभी सिर्फ समझना है, अभी ये मत सोचिए कि क्या कैसे क्या है, अभी सिर्फ हमें समझना है कि फॉर्मेट को हमें कैसे बनाना है। ठीक है, अब ये होता है हमारा कॉलम ए, ये होता है बी, ये होता है सी और ये होता है, नहीं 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 सॉरी, जस्ट अ मिनट, दिस कॉलम इज बीन ए बी सी एंड डी। ओके, इसको हम ए से डिनोट करते हैं, इसको बी से, इसको सी से, इसको डी से। ये लिखने का रीजन ये है कि इससे आपको फॉर्मूला बनाने में बहुत इजी पड़ता है। ठीक है, फॉर्मूला करने में बहुत इजी पड़ता है, क्योंकि सी क्या होता है, सी इज इक्वल टू होता है ए माइनस बी, यानी कि ए में से जो अमाउंट माइनस करेंगे वो आएगा सी। सो ए माइनस बी इज इक्वल टू सी। ओके, और डी कैसे निकालेंगे, जो हमारा ये सी निकल के आया है, सी अपॉन ये जो बी आएगा, बी इंटू 100 इज इक्वल टू डी। अब कैसे करेंगे, जब हम करेंगे तब समझेंगे। ठीक है, अभी फिलहाल सबसे पहला पॉइंट जो हम लिखते हैं स्टेटमेंट में, वो पहला पॉइंट होता है आपका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। फर्स्ट इज रेवेन्यू, इज इट नॉट विजिबल, फर्स्ट पॉइंट इज रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। ओके, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, देन इसमें जो भी अदर इनकम्स होती हैं वो एड कर दी जाती हैं। सेकेंड पॉइंट क्या होता है, एड इनकम्स। ठीक है, ये आपके क्वेश्चन में दिया रहेगा, फर्स्ट विल बी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, दैट वी हैव टू राइट। उसमें फिर क्या करेंगे, उसमें हम इनकम्स को एड कर देंगे। उसके बाद थर्ड पॉइंट आएगा टोटल रेवेन्यू, यानी इनकम्स और रेवेन्यू ऑपरेशन जोड़ के जो आएगा वो थर्ड होगा टोटल रेवेन्यू। ओके, दैट विल बी टोटल रेवेन्यू। और फोर्थ पॉइंट जो आएगा वो हमारा आएगा लेस एक्सपेंसेस। क्या आएगा, लेस एक्सपेंसेस। ठीक है, फिर फिफ्थ पॉइंट कैसे निकालेंगे, इसमें एक्सपेंसेस बहुत तरह के हो सकते हैं आपके, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड हो गया, परचेज ऑफ स्टॉक हो गया, चेंजिंग इन्वेंटरी हो गया, वर्क इन प्रोग्रेस हो गया, कॉस्ट हो गया, किसी भी चीज का डेप्रिसिएशन हो गया, ये सारी चीजें, ये सारे एक्सपेंसेस इसमें से माइनस कर दिए जाएंगे। उसके बाद हमारा क्या आएगा, जब माइनस करेंगे हम तो हमारा क्या आएगा, टोटल, या टोटल नहीं लिखेंगे, प्रॉफिट बिफोर टैक्स, प्रॉफिट बिफोर टैक्स। उसके बाद सिक्स पॉइंट हम टैक्स को माइनस करेंगे या लिख देंगे लेस टैक्स। ओके, लेस टैक्स, देन प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, सेवन पॉइंट विल बी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। जब ऐसे, अभी ये आप लोगों को इस तरह से समझ में नहीं आएगा, ये सिर्फ आइटम्स मैं बता रही हूं कि किस तरह से लिखा जाएगा। जैसे ये टोटल रेवेन्यू हमें निकालना है तो ये फर्स्ट जो आएगा ये और इसकी अमाउंट जोड़ दी जाएगी तो ये हमारा टोटल रेवेन्यू निकल आएगा। व्हेन वी विल डू द प्रैक्टिकल क्वेश्चन देन यू विल बेटर अंडरस्टैंड हाउ टू इम्प्लीमेंट दिस फॉर्मेट। ओके, नाउ पहला है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, दूसरा है उसमें इनकम एड कर दी जाएगी और इनकम एड करने के बाद उसका टोटल कर दिया जाएगा, फिर उसमें से क्या किया जाएगा, सारे एक्सपेंसेस माइनस कर दिए जाएंगे। ठीक है, जब एक्सपेंसेस माइनस कर दिए जाएंगे तो हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ जाएगा। प्रॉफिट बिफोर टैक्स आने के बाद उसमें हम क्या करेंगे, टैक्स निकालेंगे। टैक्स निकालने के बाद टैक्स माइनस करेंगे और टैक्स माइनस करने के बाद हमारा क्या आ जाएगा, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जो कि आपका आंसर होगा। ठीक है, अब एज इट इज आप इलस्ट्रेशन नंबर फोर निकालें। इलस्ट्रेशन नंबर फोर वी हैव टू डू।
Now I'll move to the illustration number 4. Okay, we are going illustration number 4, and then we'll completely understood that what is being asked. Okay, so from the following information, prepare a comparative statement of profit and loss. Right, revenue from operation is given in your question. Then other incomes are given, expenses are given, and income tax is given. Okay, everything is given in your question. Now what you have to do, you have to follow the format. Format, as we know, that this is A, for which year it is been there, 17, 18 and 16, 15. 17, 18. So here we will write 17 and 18. Okay, and then we have to write 16 and 17. Okay, now first what we have to write, jaldi se bataye, kya hum likhte hain sabse pehle? Very good. First we have to write revenue from operation. I am writing in short, you have to write in detail. Okay, revenue from operation. Okay, तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में? करंट ईयर का दिया है 75 लाख एंड प्रीवियस ईयर का दिया है 60 लाख. सो 75 लाख एंड प्रीवियस ईयर का 60 लाख. ओके, क्लियर है? नेक्स्ट, अब इनकम्स कितनी दी हुई है? अदर इनकम्स कितनी दी है? 1,20,000 करंट ईयर की एंड 1,50,000 प्रीवियस ईयर की. तो करंट ईयर कितना है? सब सेकेंड पॉइंट, एड अदर इनकम. ओके, एड अदर इनकम कितना है? अदर इनकम 1,20,000 एंड 1,50,000. 1,20,000 एंड 1,50,000. क्लियर है यहां तक? अब हम क्या करेंगे? अब हम इंक्रीज और डिक्रीज निकालेंगे. कैसे? ए माइनस बी इज इक्वल टू एब्सोल्यूट चेंज, इंक्रीज एंड डिक्रीज. 75 लाख में से 60 लाख माइनस करेंगे, कितना आएगा हमारा? 15 लाख. So 15 lakh will be written here. यहां पे देख रहे हैं प्रीवियस ईयर में ज्यादा था इनकम, इस साल कम हो गया, यानी ये अमाउंट क्या आएगी? नेगेटिव में आएगी. कितना अमाउंट कम है? 30. So 30,000 ब्रैकेट में. यहां तक क्लियर है सबको सब कुछ? Yes ma'am. Okay. Now what we have to do, we have to take out the percentage. Means 1,50,000 C आया है and B कितना है? 60 lakh है. So 30,000 1,50,000 upon 60 lakh into 100. Okay? 1,50,000 upon 60 lakh into 100. जब ये हम करेंगे तो हमारी परसेंटेज निकलेगी एंड वील गेट 25%. ओके, 25. एंड सेम एज हियर वी हैव गॉट 30,000 एंड हियर 1,50,000. सो 30,000 अपॉन 1,50,000 इन 200 एंड देन वील गेट 20% एंड दैट विल बी नेगेटिव अमाउंट. सो 20 इन ब्रैकेट. दिस मच इज क्लियर? Yes, ma'am. Okay. Now we'll move to our next point, that is total revenue 1 plus 2. Here we have to write the third point, total revenue. That is 1 plus 2. अब हम क्या करेंगे? इन दोनों को जोड़ देंगे. ठीक है? अब इनको हम क्या करेंगे? जोड़ देंगे. कम ऑन, टोटल कर दीजिए जल्दी से. $76,20,000
50,000 okay and then here 1,47,000 1,47,000 क्लियर है. चलिए अब इसकी भी परसेंटेज निकाली जाएगी. कैसे 1,47,000 अपॉन 61,50,000 इंटू 100 ठीक है सी अपॉन बी इंटू 100 देन वील गेट 23.90. एक चीज बेटा जरूर याद रखिएगा कि अगर पॉइंट जो है जो पॉइंट में आंसर्स आ रहे हैं उन्हें आप लिखेंगे पॉइंट में ही ठीक है. पॉइंट वाले आंसर्स पॉइंट में ही लिखे जाएंगे ठीक है. तो यहां तक हमारा क्लियर हो गया कि टोटल रेवेन्यू 1+2 हमारा आ गया. अब हमें क्या करना है अब वी हैव टू लेस द एक्सपेंसेस ओके वी हैव टू डिडक्ट द एक्सपेंसेस. So the fourth point will be less expenses. अब less expenses हमारे क्या है 50,60,000 and 44 lakh. Okay, so here we will write 50,40,000 sorry 60,000 and for B is 44 lakh. ठीक है आप इंक्रीज डिक्रीज निकाल लेंगे कितना आएगा 6,60,000. ठीक है ये हमारा आ गया लेस एक्सपेंसेस ओके लेस एक्सपेंसेस. अब क्या करेंगे फिफ्थ में हमें निकालना होगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स. प्रॉफिट बिफोर टैक्स ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स कैसे निकलेगा जो हमारा थर्ड आया है दिस वन थर्ड थर्ड माइनस फोर ओके थर्ड माइनस फोर विल बी फाइव. सो थर्ड माइनस फोर यानी कि इसमें से ये तो थर्ड कॉलम की अमाउंट आई है. कंफ्यूज मत होइएगा इसमें ये हमने जितने भी पॉइंट्स हैं वो रोमन के वन फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ इस तरह से मेंशन कर दिए हैं ताकि प्लस माइनस में आपको कंफ्यूजन ना हो. ये क्या आया है हमारा थर्ड माइनस फोर आया है यानी कि इसकी अमाउंट से इसकी अमाउंट माइनस करनी है. 76,20,000 में से 50,60,000 माइनस करना है इसमें से इसको माइनस करना है इसमें से इसको माइनस करना है ठीक है. और जब हम माइनस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा चलिए माइनस कर डालिए. माइनस करेंगे तो आएगा 25,60,000 बी का आएगा हमारा 17,50,000 सी का हमारा क्या आएगा इंक्रीज डिक्रीज निकाल लीजिए इसमें से इसको माइनस कर दीजिए आएगा 8,10,000. ओके इतनी चीज क्लियर है. ये कैसे आया सबको क्लियर हो गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स क्लियर है सबको. यस मैम. अभी यहां तक किसी को कोई इश्यू नहीं है हो तो अभी बताओ. नहीं है ओके ये हमारा प्रॉफिट आ गया. आप सबसे पहले इसकी परसेंटेज जल्दी जल्दी निकाल लीजिए. इसकी परसेंट आएगी 6,60,000 अपॉन 44 लाख इंटू 100 आएगा 15%. यस 15%. देन इसकी परसेंटेज निकालिए इसकी परसेंटेज आएगी 46.29 ठीक है 46.29. अब हमें निकालना है टैक्स. तो जितना प्रॉफिट आया है उसका टैक्स दिया हुआ है इनकम टैक्स 40%
40% दिया है करेंट ईयर का और 35% दिया है हमारा प्रीवियस ईयर का। तो जो प्रॉफिट आया है उस पे हम इनकम टैक्स निकालेंगे। तो जब इनकम टैक्स निकालेंगे 25,60,000 का 40%, जो प्रॉफिट आया इसी पे तो टैक्स देना पड़ेगा। तो 25,60,000 का हम 40% निकालेंगे तो हमारा टैक्स आएगा 10,25,000। तो यहां पे लिखेंगे 6 point less tax, ओके, इसका 40% और इसका 35%, कितना आ गया 10,24,000, 10,24,000 और बी का कितना आया आपका 6,12,500, ओके, 6,12,500। और जब हम इसमें से इसको डिडक्ट करेंगे तो हमारा इंक्रीज डिक्रीज आएगा 4,11,500, ओके। परसेंटेज विल कम 67.18। टैक्स माइनस हो गया। अब इस टैक्स को माइनस करने के बाद जो 7 point निकल के आएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ये जो अमाउंट है यानी कि फिफ्थ नंबर, फिफ्थ में से 6 को माइनस कर देंगे। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कैसे आएगा, फिफ्थ माइनस 6, सो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स विल बी, इसमें से इसको माइनस किया 15,36,000, इसमें से इसको माइनस किया आया 11,37,000, 11,37,500 एंड देन 81 लाख में से 4,11,500 को माइनस किया तो हमारा आया 3,98,500, ओके। अब इसकी परसेंटेज निकाल लेंगे तो हमारे पास परसेंटेज आएगी 35.03, सेम एज परसेंटेज जैसे सबकी निकल रही है वैसे ही निकलेगी। ये क्या आ गया हमारा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। Hopefully, this is very much, I think this will be very much clear to you all. Isn't it? Is it clear everyone? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, thank you so much.